अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे दुनिया के उन 7 सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक्स के बारे में जहां आप भूलकर भी नहीं जाना चाहोगे। इन रेलवे ट्रैक्स पर सफर करना कमजोर दिल वालों के बस की बात नहीं। नंबर 7, द डेथ रेलवे बर्मा। ये रेलवे लाइन बैंकॉक थाईलैंड से बर्मा के बीच है। बर्मा रेलवे को डेथ रेलवे के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसे बनाते वक्त लगभग 1 लाख वर्कर्स की मौत हुई थी, जिनमें ज्यादातर कैदी थे। कुछ कवाई नदी में गिरकर मरे और कुछ ने खुदकुशी कर ली। आज भी इस रेलवे ट्रैक से गुजरते वक्त अक्सर लोगों को उन मरे हुए लोगों की रूहें दिखाई देती हैं, जिसके गवाह यहाँ के मुकामी बाशिंदे हैं। इस वजह से इसे द डेथ रेलवे के नाम से भी जाना जाता है। नंबर 6, मैकलोंग रेलवे मार्केट थाईलैंड। इस रेलवे लाइन को देखकर आप जरूर चौंक जाएंगे क्योंकि यहाँ ट्रेन बेहद भीड़ और रश वाली मार्केट से गुजरती है। लोग पटरी की साइड पर अपनी दुकानें लगाकर सामान बेचते हैं और जैसे ही ट्रेन आती है ये फौरन अपना सामान समेट लेते हैं और ट्रेन के जाते ही फिर से दुकान लगा लेते हैं। यहाँ रश की वजह से और तंग बाजार की वजह से हर वक्त हादसे का डर लगा रहता है। नंबर 5, लैंडवास्टर वियाडक्ट स्विट्जरलैंड। आपके रोंगटे खड़े कर देने वाला ये रेलवे ट्रैक 213 फीट बुलंद है। जब ट्रेन पुल से गुजरती है तो कांपती ट्रेन और नीचे गहरी खाई की वजह से ट्रेन में बैठे मुसाफिरों के दिल धड़कना भूल जाते हैं। नंबर 4, नारिस डेल डियाब्लो या डेविल्स नोज ट्रेन, इक्वाडोर। इस रेलवे ट्रैक के नाम से ही आपको इसके खतरनाक होने का पता चल ही गया होगा। इस रेलवे ट्रैक पर चलने वाली ट्रेन को शैतान के नाक वाली ट्रेन कहा जाता है। अगर आप इस रेलवे ट्रैक पर सफर करने का सोच रहे हैं तो अभी से लिख लीजिए, ये सफर आपकी जिंदगी का सबसे खौफनाक रेलवे का सफर होगा। ये रेलवे ट्रैक सतह समंदर से 9000 फीट बुलंद है। एक तरफ ऊंची ऊंची पहाड़ियां और दूसरी तरफ गहरी खाई और उस पर जिगजैग रूट की वजह से ये दुनिया के खतरनाक रेलवे ट्रैक की लिस्ट में चौथे नंबर पर आता है। नंबर 3, एसो मिनामी रूट। जापान के सबसे बड़े एक्टिव आतिशफिशां के इंतहाई करीब ये रेलवे ट्रैक दुनिया के खतरनाक तरीन रेलवे ट्रैक की लिस्ट में तीसरे नंबर पर है, जिसकी वजह इस आतिशफिशां के फटने का डर जो मुसाफिरों को हर बार होता है। इस आतिशफिशां से उठने वाले धुएं और भाप से अब तक बहुत से मुसाफिर मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो चुके हैं। नंबर 2, चेन्नई टू रामेश्वरम रेलवे रूट, इंडिया। भारत का ये रेलवे ट्रैक दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक रेलवे ट्रैक है। वजह ट्रेन का समंदर के बीच में से गुजरना। बाज़ोकात ये समंदर की लहरों को चीरती हुई गुजरती है। ये मंजर यकीनन खौफनाक होगा जब हर लम्हे ये खौफ हो कि कोई समंदरी लहर ट्रेन को ट्रैक से नीचे गिरा देगी। 1914 से बना ये रेलवे ट्रैक पुराना होने की वजह से भी खतरनाक है। नंबर 1, NDNW रेलवे रूट। अमेरिका की रियासत इंडियाना में वाक़ ये रेलवे ट्रैक दुनिया का सबसे खतरनाक तरीन रेलवे ट्रैक है। ये ट्रैक टोटली जिगजैग है, यानी ऊपर नीचे और दाएं बाएं टेढ़ी मेढ़ी पटरियों पर मुश्तमिल, और बाज़ोकात तो ट्रेन इस ट्रैक की खतरनाक बनावट की वजह से ट्रैक से भी उतर जाती है। इस ट्रैक पर सफर करके अगर आप हादसे से बच भी जाते हैं तो यकीनन आपके जिस्म के अज़ा एक जगह से दूसरी जगह जरूर शिफ्ट हो जाएंगे। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताएं। अगर आप ऐसी और कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो उसका भी बताएं। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। वीडियो को लाइक करते हुए मेरे चैनल इल्म के मोती को सब्सक्राइब करें और साथ घंटी के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस बआसानी मिलती रहें। वीडियो देखने का शुक्रिया।